सो हाय गाइस एंड वेलकम टू ट्रांजिट टेक। तो फ्रेंड्स, आप में से कुछ लोग ये कमेंट कर रहे थे कि उनका जो Redmi 8 डिवाइस है उसमें जो साउंड आउटपुट निकलता है, मतलब स्पीकर के थ्रू हो या फिर ऑक्स से आउटपुट हो, यानी कि 3.5 mm जैक से जो आउटपुट होता है, इन दोनों मीडियम से जो ऑडियो आउटपुट निकलता है इस फोन से, उनके कहने के मुताबिक उन्हें कम लग रहा है। ब्लूटूथ ऑडियो आउट के बारे में पता नहीं है, बट लोग ये बोल रहे हैं कि सिर्फ इन्हीं दोनों मीडियम से कम आवाज आ रहा है। बट मुझे इसका जो साउंड है वो ठीक ठाक ही लग रहा है, इतना ज्यादा या फिर इतना कम भी नहीं है। बट क्योंकि आप लोगों को ज्यादा तेज आवाज चाहिए तो मैं अभी आपको इस वीडियो में इसका सोल्यूशन बताने जा रहा हूँ। बट आपको एक चीज की ध्यान रखना है, आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। अगर आप पूरा नहीं देखते हैं तो आपका जो स्पीकर है, या फिर आप अगर हेडफोन पे भी या फिर और कोई भी स्पीकर पे भी अगर आउटपुट देते हैं तो वो एकदम डैमेज हो सकता है। अगर आप पूरा नहीं देखते हैं तो इसके लिए आप मुझे जिम्मेदार मत बनाइएगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका जो म्यूजिक एप्लीकेशन आता है मी म्यूजिक, उसमें कोई एक सॉन्ग प्ले करता हूँ और इसका जो वॉल्यूम है ये एकदम फुल पे अभी सेट है। तो अभी जिस टाइम पे मैं चीजें को चेंज करने के लिए आपको बताऊंगा, उस टाइम अभी जब मैं एग्जांपल दिखाऊंगा उस टाइम आपको गाना सुनाई देने वाली है। बट आपको ये ध्यान रखना है कि वीडियो को आपको एकदम एंड तक देखना है, नहीं तो आपका स्पीकर डैमेज हो सकता है। तो इस एप्लीकेशन को आपको ओपन कर देना है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। तो इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले एक वार्निंग का विंडो नजर आएगी और यहाँ पे कैप्स में ये साफ साफ लिखा हुआ है कि इस एप्लीकेशन को आपको अपने खुद के रिस्क पे ही यूज करना है। तो सबसे पहले आपको इसके सेटिंग्स में जाना है और वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बूस्ट ऑन बूट, मतलब जब आप डिवाइस ऑन करेंगे तब से डिफॉल्ट ये चीज, मतलब ये जो बूस्टिंग का प्रोसेस है साउंड, वो ऑन होगा या फिर आप मैनुअली करेंगे, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सो वॉल्यूम कंट्रोल का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है और एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म बूस्ट का। तो अगर आप इस ऑप्शन को ऑफ रखते हैं तो आपका जो ऑडियो बूस्ट होने वाला है, या कहे तो ऑडियो गेन का जो बूस्ट होने वाला है ऑडियो गेन में, वो एकदम यूनिफॉर्मली होने वाला है। मतलब जैसे कि आप इक्वलाइजर एप्लीकेशन में देखे होंगे, मतलब जैसे कि आप ऑडियो इक्वलाइजर्स में देखे होंगे कि जो लोज मिड्स और हाइस होते हैं उन्हें जब आप डिफॉल्ट पे रखते हैं तो उन सभी का जो पैरामीटर होता है वो 0 पे सेट होता है, यानी कि वो सभी एक सीध में होते, मतलब आप कह सकते हैं कि एक ही पॉइंट पे होते हैं। तो अगर ये वाला ऑप्शन ऑफ रहेगा तो जब आप वॉल्यूम बूस्ट करेंगे मतलब बैलेंस होके बूस्ट होने वाले हैं। जैसे कि आपका जो बेस है यानी कि लोज और हाइस यानी कि ट्रेबल जो है, ये दोनों चीजें भी मीट के साथ बढ़ने वाले हैं, जिससे कि आपका साउंड डिस्टॉर्ट होने वाला है और जो स्पीकर है आपका उसे भी डैमेज होने की ज्यादा चांस रहती है। तो अगर आप इस चीज को ऑन रखते हैं तो ये लोज को और हाइस को यानी कि बेस और ट्रेबल को एडजस्ट करते हुए जो मीट्स होते हैं उन्हें बूस्ट करेगा, जिससे कि आप अगर कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो उसमें जो ऑडियो का क्लैरिटी है वो बूस्ट होने वाली है और आपके ऑडियो में भी डिस्टॉर्शन लेवल इतना ज्यादा नहीं होने वाला है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इसे ऑन रखने को। बट अभी मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि वीडियो को आपको एंड तक देखना है और एक लाइक भी कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन मिल जाता है मैक्सिमम हाईलाइट बूस्ट। तो ये आपको बाय डिफॉल्ट 60 पे सेट हुए मिल जाएगा। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप इसे 30 या फिर ज्यादा से ज्यादा 40 पे रख सकते हैं। अगर आप इससे ज्यादा रखते हैं तो पक्का आपका जो स्पीकर वो बहुत जल्दी खराब होने वाला है और साउंड में जो डिस्टॉर्शन आपको सुनाई देगी, अगर गलती से भी वो ऊपर चला जाए तो आपका जो ऑडियो आउटपुट है वो तो खराब ही आने वाला है, लॉट्स ऑफ डिस्टॉर्शन के साथ, और उसके साथ फ्री में आपका स्पीकर भी डैमेज हो जाएगा। तो अभी मैं इस एप्लीकेशन को यूज करके ऑडियो बूस्ट करके आपको लाइव एग्जांपल दिखाने वाला हूँ और इसके बाद में 3.5 mm जैक से एक स्पीकर कनेक्ट करके उससे भी आउटपुट सुनाने वाला हूँ। तो जैसे कि आप देख या फिर सुन सकते हैं, इसे जो स्पीकर का आउटपुट है Redmi 8 का, वो काफी हद तक बूस्ट हो चुका है विदाउट लॉट्स ऑफ डिस्टॉर्शन। तो अभी हम इसके साथ एक स्पीकर को भी कनेक्ट करते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जेब्रोनिक्स की तरफ से आने वाला जेब वॉरियर 2.0 स्पीकर है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम लोअर वॉल्यूम पे भी अगर आप इसे बूस्ट करते हैं इतना ज्यादा साउंड आउटपुट आ रहा है। और मैं स्पीकर के नॉब को भी छेड़ने वाला नहीं हूँ, इसे बीच में ही अराउंड 60% के अराउंड रखने वाला हूँ। तो आई होप कि आपको आइडिया लग गया होगा कि इस एप्लीकेशन को आपको कैसे यूज करना है और जिन चीजों को मैंने आपको जहाँ पे सेट करने को कहा, अगर आप सेट करते हैं तो आपका जो स्पीकर है उसमें कोई डैमेज नहीं होने वाला है। और अगर आप अपने मर्जी से चीजों को छेड़ते हैं, यानी कि इसे 50, 60, 70, 80 मतलब एकदम 100 तक बूस्ट कर देते हैं, तो इससे आपका जो स्पीकर है उसे बहुत ही
ज्यादा डैमेज हो सकता है, मतलब वो एकदम फट सकता है। सो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।